कल्लू जल्दी आजा, दारू पीने चलते हैं। अरे ओ कल्लू, कहाँ जा रहा है? कहीं पर तो नहीं? मुझे पता है तुम दारू पीने जा रहे थे। हाँ जा रहा था, क्या करोगी? अरे चंपा, मैं तो मजाक कर रहा था। अब मैं तुम्हें तभी जाने दूंगी जब तुम मेरा दिया हुआ चैलेंज को पूरा कर दोगे। तुम्हें इन सभी गेट को एक ही बार में बिल में डालना होगा। आगे देखने से पहले दोस्तों वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना।